Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Ghazal Institute of Medical Sciences, the video tutorial series. This lecture is for semester 1 students of PS Paramedics and DPT in the subject of Human Anatomy. My name is Dr. Abdul Majid Khan, and today we will study about the renal system. Renal system is basically a system that helps in the production and transportation and excretion of the urine from the body and is called urinary system. Before going to discuss the urinary system, we should know that it is a part of abdominal cavity and it is also a part of the pelvic cavity. And individually, it has a system that is called urinary system or renal system. It means it can be included as a content in abdominal cavity. You can look at this diagram. This is full abdominal cavity. So you can look this. This is the kidney shown. And this is all the abdominal cavity of. And from this area, that is below, there is the pelvic cavity. These organs are the pelvic cavity, so it can be included. But what is the point? That is a typical MCQs, that the kidneys are located behind the abdominal cavity. Abdominal, ये सारा जितना show कर रहा है, ये basically क्या है? Abdominal cavity है. तो इस abdominal cavity का जो back side है, वहाँ पे kidneys होती. ठीक है, किडनी इज लोकेटेड बैक साइड. उसकी वजह से क्या होगा, उसको हम कहेंगे रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन. ठीक है, सो इट मींस इट इज वन ऑफ द एक्सक्लूजन जिसको एब्डोमिनल कैविटी से हम करते हैं. सो लुक एट दिस टिपिकल यूरिनरी सिस्टम, दैट दीज आर द किडनीज, दिस शोज इज आयोटा एंड दीज आर द इंफीरियर वेना कैवा. डू यू नो दैट aorta comes from the heart, distributed the blood, and these are the veins, and that will constitute and will form the inferior vena cava and then go to the right atrium of the heart. Then it have the ureters. These are the ureters, then the bladder, and then the urethra. Urinary system also known as the renal system, because renus, renae is a term used for kidney. So it is also called urinary system or renal system. It refers to the structures that produce and conduct the urine to the point of excretion. जैसे मैंने पहले बताया कि इसका काम basically क्या है, urine को produce करे और उसको फिर conduct करे, means transport करे to the point of excretion. मीन्स इसको देखें कि यहाँ पे यूरिन बनेगा, यहाँ से ट्रांसपोर्ट होगा, यहाँ पर टेम्पररी स्टोर होगा एंड यहाँ से फिर बॉडी से एक्सचेंज हो जाएगा. ठीक है, सो ऑल दिस सिस्टम कॉन्स्टिट्यूट इज अ यूरिनरी और रीनल सिस्टम. इट कंपोज्ड ऑफ अ पेयर ऑफ किडनीज, यूरेटर, यूरिनरी ब्लैडर एंड द यूरेथ्रा. ठीक है, दीज फोर ऑर्गन उसमें आती हैं. पेयर ऑफ किडनीज, दो केयर किडनीज होंगे लेफ्ट राइट पे. सिमिलरली दो यूरेटर अटैच विद द किडनी, urinary bladder hoga and the urethra. You can look in this diagram, it's clear. ठीक है, posterior side given है इसमें. देखें basically क्या, ये diaphragm को show कर रहा है और इस diaphragm, ये basically क्या है, आप लोगों को नजर आता है कि lumbar region है, that is means कि ये vertebra है. So ये इसके साथ attach होती है. abdominal cavity front पे होगी, ये back side पे होती है. That's why इसको हम कहेंगे retroperitoneal organ, that is means के behind the peritoneum organ. ठीक है, ये inferior vena cava को show किया है, aorta है, ऐसे जरूरत नहीं है. यहाँ पे जो बताने का मकसद क्या था कि back side से attach होती है और फिर इसके बाद ये देखें urinary bladder है एंड फिर urethra. ठीक है, ये back side show कर रहा है. किडनीज,
Human body normally has two paired kidneys, one on the left and one on the right side. दो kidneys होती हैं, जिसको एक left पे रखा गया है और एक को right side पे रखा गया है. यहाँ पे word normally use हुआ है कि normally has two pair. Normally इस वजह से कि जो normal physiology है उसमें दो pair होंगे जो by birth जो बनती है. लेकिन later on किडनी डैमेज होती है ड्यू टू लॉट ऑफ मैनी अदर फैक्टर्स. तो उसमें सम टाइम ये हो जाता है कि एक किडनी अगर ज़्यादा ख़राब हो तो उसको रिमूव करते एक किडनी से फिर काम चलता है. तो दैट्स वाई मैंने वर्ड यहाँ पे लिखा है कि नॉर्मली हैज टू, ठीक है, वन हो सकती है एंड पैथोलॉजिकल कंडीशंस. द फंक्शनल यूनिट ऑफ द किडनी इज नेफ्रॉन. नेफ्रॉन एक ऑर्गन है, माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर्स है जिसकी वजह से जो किडनी है वो अब काम करती है, वो बनी होती है. सो द स्ट्रक्चर एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ द किडनी इज कॉल्ड नेफ्रॉन. टिपिकल एमसीक्यूज. यूरिन इज फाउंड बाय द नेफ्रॉन. बेसिकली काम यूरिन का क्या है, नेफ्रॉन का क्या है, यूरिन फंक्शन. एंड इट इज अ रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन. ठीक है, मैंने पहले बताया कि वर्टेब्रा के साथ अटैच होता है और एब्डोमिनल कैविटी से बिहाइंड है. दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड अ रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन. लोकेटेड लैटरल टू T12 से L3 वर्टेब्रा, थोरेसिक 12 और लंबर 3 इसके बीच में होता है. एवरेज किडनी की साइज है 12 सेंटीमीटर इसकी हाइट होती है, 6 सेंटीमीटर इसकी विड्थ है और 3 सेंटीमीटर इसकी थिकनेस होती है. ये बैक साइड से शो किया, देखो थोरेसिक 12 से लंबर 3, लंबर 5 ये है लेकिन ये यहाँ पे लंबर 3. इट मीन्स इसके बीच में जो पार्ट होगा वो किडनी ने आपका पाई की है. ठीक है, प्रोटेक्शन लेयर ऑफ द किडनीज. किडनी क्योंकि रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन है, ज्यादा प्रोटेक्शन इसको नहीं मिलती. दैट्स व्हाई वी हैव टू प्रोटेक्ट फ्रॉम द आउटसाइड शॉक, मैकेनिकल सपोर्ट, इन सारी चीजों से हम इसको प्रोटेक्ट करेंगे. सो किडनीज इज प्रोटेक्टेड बाय 3 लेयर ऑफ कनेक्टिव टिश्यूज एंड दीज आर 3 लेयर्स ऑफ कनेक्टिव टिश्यूज होंगे. रीनल फेसिका या रीनल फेसिया दैट इज अटैच टू द एब्डोमिनल वॉल. ठीक है, एक पट्टी टाइप होती है जो कि एब्डोमिनल वॉल के साथ अटैच होती है. एडिपोज कैप्सूल होती है. दैट एडिपोज मींस फैट. सो फैट कुशनिंग किडनी. कुशनिंग का वर्ड क्यों यूज हुआ है, कुशन का मतलब क्या होगा, बिल्कुल सॉफ्ट एंड बिल्कुल अटैच. तो ये एक फैट होती है, टिपिकली अटैच होती है विद द किडनी के साथ. एंड रीनल कैप्सूल. रीनल कैप्सूल क्या है, बेसिकली फाइब्रस सैक है और इसका काम क्या है कि वो इन्फेक्शन और ट्रामा को प्रोटेक्ट करते हैं. ठीक है, किडनी. ग्रॉस एनाटॉमी ऑफ द किडनी इंक्लूडेड टू मेजर पार्ट्स, द रीनल पैरेन्काइमा एंड द रीनल साइनस. ठीक है, मेनली दो पार्ट्स होती हैं ऑफ द किडनी. एक को हम कहेंगे रीनल पैरेन्काइमा और दूसरे को हम कहेंगे रीनल साइनस. रीनल पैरेन्काइमा जो है उसको फर्दर हम डिवाइड करेंगे इनटू टू जोन. फर्दर दो जोन में डिवाइड होगा. एक को हम कहेंगे आउटर कॉर्टेक्स, मींस कि जो आउटर पोर्शन है वो कॉर्टेक्स होगी, जो इनर पोर्शन होगा वो उसको हम कहेंगे मेडुला. क्लियर है, आउटर कॉर्टेक्स और इनर इज मेडुला. लुक दिस डायग्राम. ये टिपिकली एक किडनी को बताया गया है. इट मीन्स कि ये जो एरिया है, जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको हम कहेंगे रीनल पैरेन्काइमा और इंटरनल ये वाला जो होगा इसको हम कहेंगे रीनल साइनस. रीनल साइनस मीन्स ये वाला जो एरिया. ये जो डिप्रेशन ग्रूव है ये हमारे पास आएगा हाइलम और हिलस. सो पैरेन्काइमा को फिर ये दो पार्ट्स में डिवाइड किया, आउटर और इनर, कॉर्टेक्स और मेडुला. ठीक है, थोड़ा फर्दर यहाँ पे मैग्निफाइड है. देखिए कॉर्टेक्स आपके पास आउटर सरफेस है और मेडुला इनर सरफेस है. रीनल कैप्सूल कहाँ पे होगी, बिल्कुल इसके साथ बाहर अटैच होती है और इसके बीच में हमारे पास कैलिक्स होती है, माइनर और मेजर. ये हमारे पास रीनल कॉलम है. ठीक है, एक ट्यूब फॉर्म बनती है, ये पायरामिड टाइप बना होता है और पायरामिड को हम कहेंगे रीनल पार्ट. क्लियर है. नेक्स्ट इज द रीनल पैरेन्काइमा हैज टू जोन.
which are the medulla, that is the inner layer, consists of 6 to 18 renal pyramid. अब renal medulla को हम पढ़ने जा रहे हैं कि इसमें क्या है basically 6 to 18 renal pyramid इसमें होती है और जो cortex है वो superficial part है, outer layer है और उसमें क्या होगा 1.25 million nephrons. अब दोनों की समझ भी difference भी समझ आए होगी कि जो medulla है वो inner layer है और उसमें क्या होगा 6 to 18 renal pyramids होती है. Cortex superficial part है जिसमें सिर्फ pyramid नहीं होती, जिसमें क्या होगा nephrons होती है. Renal parenchyma also contain renal pyramids. ठीक है, इसमें renal pyramids होती है. अब देखो ये further division है of the renal parenchyma. Renal pyramid इसमें होती है. Renal pyramid क्या है? The extension of the cortex, that is the renal columns. जो cortex है उसकी जो extension है उसको हम कहेंगे renal columns, उसको हम कहेंगे renal pyramids, जो कि medulla को divide करता है into different parts and these parts are the pyramid. Pyramid क्यों हम कहेंगे इसको? Diagram अगर आप लोग देखें, look at this. ये basically क्या है? Pyramid type का बना होता है. Pyramid का मतलब क्या होगा कि base इसका लॉन्ग होता है और जो थिक है, जो टॉप है वो थोड़ा थिन होता है, इसको दैट्स व्हाई पायरामिड का नाम दिया. सो 6 टू 10 रीनल पायरामिड इसमें बने. फिर पायरामिड और ओवरलाइंग कॉर्टेक्स, उसको हम कहेंगे लोब. मींस जो पायरामिड बनेंगे और जो अंडरलाइन ओवरलाइनिंग कॉर्टेक्स है, जो उसका लेयर है, उसको हम कहेंगे लोब. फिर पॉइंट ऑफ पायरामिड को हम कहेंगे पैपिला. जहां से ये अटैच होती है वो हमारे पास आएंगी पैपिला. फिर पैपिला एक फॉर्म नेस्टेड इन ए कप, एक कप फॉर्म में पैपिला पाई जाती है, तो उसको हम कहेंगे माइनर कैलिक्स. ठीक है, और फिर दो से तीन जो माइनर कैलिक्स हैं वो कंबाइन होके एक लार्ज कैलिक्स बनाते हैं, जिसको हम कहेंगे मेजर कैलिक्स. फिर दो से तीन मेजर जो कैलिक्स हैं वो जाके रीनल पेल्विस बनाते हैं और रीनल पेल्विस फिर एक्सक्रीट करते हैं इनटू यूरेटर. मेजर एंड माइनर कैलिक्स अलोंग विद द पेल्विक स्ट्रीम यूरिन इनटू यूरेटर. ठीक है, इन सारे ऑर्गन्स को आप लोग देखें यहाँ पे अच्छा क्लियरली मेंशनड है. आउटर इनर सरफेस कॉर्टेक्स एंड मेडुला. ठीक है, ये जो पट्टी टाइप है ये बेसिकली क्या है? रेनल पैपिला, आप लोगों ने अभी पढ़ा. माइनर कैलिक्स, लुक एट दिस. ठीक है, माइनर कैलिक्स क्या होगा? रीनल जो कॉलम्स है वो अटैच होती है. फिर उसके बाद ये जब कंबाइन होके ये कंबाइन होता है तो उससे मेजर बनता है. मेजर कॉलिक से फिर रीनल पायरामिड बनेगा और पायरामिड रीनल पेल्विस. ये सारा इधर रीनल पेल्विस मींस कॉम्बिनेशन ऑफ दीज पायरामिड्स और फिर जाके यूरेटर को खोलता है. इट मींस कि यहाँ पे जो यूरिन बनती है वो क्या है? इंडिविजुअल कॉलम्स, ये नेफ्रॉन है, यहाँ से बनती है. हर जगह से रीनल पायरामिड के माइनर कैलिक्स, फिर मेजर कैलिक्स, फिर उसके बाद रीनल कैप्सूल, फिर मेडुला, फिर कॉर्टेक्स, ये सारा इसमें और आखिर में यूरेटर में ये चला जाता है. रीनल रीनल साइनस सेकंड पोर्शन इस क्या है? रीनल साइनस. ठीक है, रीनल साइनस आप लोग देख चुके हैं. ये देखें, ये इंटरनल स्ट्रक्चर है वो सारा रीनल पैरेन्काइमा और इसका जो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर होगा वो हम कहेंगे रीनल साइनस. इट इज सराउंडेड बाय द रीनल पैरेन्काइमा. ठीक है, आप लोग डायग्राम में देख चुके हैं कि रीनल पैरेन्काइमा के साथ ही अटैच होता है, जिसमें क्या होगा? ब्लड, लिम्फ वेसल, नर्व्स एंड यूरिन कलेक्टिंग स्ट्रक्चर. जिसमें ब्लड होती है, लिम्फ वेसल है, नर्व्स होती है एंड यूरिन कलेक्शन के जो पार्ट्स हैं मींस के जो ट्यूब्स हैं नेफ्रॉन, वो यहाँ पे पाई जाती है. हेलस और हाइलम. ठीक है, ये जो इंटरनल ग्रूव है उसको हम कहेंगे हिलस और हिलम. सो इट इज कंकेव सरफेस दैट कंटेन वेसल एंड नर्व एंटर एंड एग्जिट. यहां से जो नर्व्स है वो उसकी एंट्री और एग्जिट होती है टू द रेस्ट ऑफ द बॉडी. अगेन ज्यादा मैग्निफाइड है. इंटरनल साइड मेडुला, आउटर साइड कॉर्टेक्स, इनर लेयर ऑफ द रीनल कैप्सूल. ठीक है,
रीनल साइनस, ये रीनल साइनस है, ठीक है, आप लोगों को समझ आती है, जितने सेक्रीशंस है वो सारे इसमें आ जाएंगे। आउटर लेयर ऑफ द रीनल कैप्सूल, ये वाला जो कि प्रोटेक्शन है, ये फैट लेयर शो हो रहा है, देखो एडिपोज टिश्यू है। ये इंटरनल ग्रूव है जो कैंकेव पोर्शन है, जिसको हम कहेंगे हिलस, ये यूरेटर निकलता है, ये रीनल पैपेला होगा, देखो लोअर पार्ट ऑफ द पिरामिड, ये सारा रीनल कैप्सूल है। ये जो विजिटल लाइनिंग है, ट्यूब्स है, इसको हम कहेंगे रीनल कॉलम्स, दैट इज द माइनर कैलिक्स, दिस इज मेजर कैलिक्स, ठीक है, रीनल लोब और रीनल पिरामिड। किडनी का फंक्शन क्या है, इट रेगुलेट द ब्लड वॉल्यूम प्रेशर, ब्लड प्रेशर और ब्लड वॉल्यूम को रेगुलेट करता है। इट हैव अ सिस्टम, इसको हम कहेंगे रॉस सिस्टम, ठीक है, रेनिन एंजियोटेंसिन एल्डोस्टेरोन सिस्टम, दैट इज बेसिकली क्या है कि अ सिस्टम जिसका काम हार्मोन्स और किडनी दोनों के साथ होता है, जिसकी जो रेगुलेट करता है ब्लड वॉल्यूम और ब्लड प्रेशर को, ठीक है, मीन्स हार्मोन के साथ इसका एक सिस्टम होगा जो रेगुलेट करता है ब्लड प्रेशर एंड ब्लड वॉल्यूम। इट रेगुलेट द फ्लूइड ऑस्मोलैरिटी, फ्लूइड ऑस्मोलैरिटी का मतलब क्या है कि यूरिन जो उसमें बनेगा, अगर बॉडी में जो उसमें चीजें होती हैं इलेक्ट्रोलाइट्स वो कम ज्यादा अगर है तो ये इसकी डाइल्यूशन या कंसेंट्रेशन डिसाइड करते हैं, ठीक है। सिक्रेट द रेनिन, सिक्रेट द एरिथ्रोपोइटिन, बोथ, ये भी क्या है, एक पिगमेंट है, ठीक है, एक केमिकल है जिसका काम क्या है कि वो ब्लड ब्लड सेल की प्रोडक्शन में हेल्प करता है, एक प्रोटीन है, और ये भी रेनिन जो कि क्या है एक रॉ सिस्टम का एक पार्ट है, ठीक है, जिसका काम क्या है ब्लड प्रेशर और ब्लड वॉल्यूम को रेगुलेट करना। इट रेगुलेट द कार्बन डाइऑक्साइड एसिड बेस बैलेंस, ठीक है, जो एसिडिटी है या एसिडिटी है कि एसिड ज्यादा होगा या बेस ज्यादा होगा, कब ज्यादा होंगे, दोनों बराबर होंगे या एक ज्यादा होता है दूसरा कैसे कम होगा, तो ये भी रेगुलेट किडनी का काम है। सिंथेसाइज कैल्सिट्राइओल, विटामिन डी का एनालॉग है, इंटरनली बॉडी में जो नेचुरली बनेगी उसका हम कहेंगे कैल्सिट्राइओल, उसकी सिंथेसिस में भी इसका रोल होता है। इट डिटॉक्सिफाई द फ्री रेडिकल्स एंड द ड्रग्स, मीन्स जो ड्रग्स हम ले लेते हैं, जो हमारे बॉडी में जो केमिकल बनती है फ्री रेडिकल, जो फ्री रेडिकल का मतलब क्या है कि जो केमिकल बनती है जिसकी वजह से हमारी बॉडी में ब्रेक डाउन हो जाती है, एजिंग होती है, तो उसको भी ये डिटॉक्सिफाई करता है, मीन्स किसी जो टॉक्सिसिटी है उसको खत्म करते हैं बॉडी से एक्सक्रीट करते हैं। एंड सिमिलरली जो मेडिसिन हम लेते हैं, जो ड्रग्स लेते हैं, वो भी किडनी के थ्रू बॉडी से निकलती हैं, तो उसका जो इफेक्ट होगा वो भी वहाँ से खत्म हो जाता है। एंड द लास्ट वन इज द ग्लूकोन्यूजेनेसिस, ग्लूकोन्यूजेनेसिस इट मीन्स के द प्रोसेस ऑफ सिंथेसिस ऑफ ग्लूकोज, ठीक है, ग्लूकोज को हम कैसे सिंथेसाइज करेंगे इंटरनल बॉडी फ्रॉम द अदर सिस्टम, तो उसको हम कहेंगे ग्लूकोसिंथेसिस, ठीक है, तो इसका यहाँ पे भी एक रोल है, आप लोग बायोकेमिस्ट्री में ये पढ़ चुके हैं। सेकेंड पार्ट ऑफ द यूरिनरी सिस्टम इज द यूरेटर, इज द पेयर ऑफ मस्कुलर ट्यूब एक्सटेंड फ्रॉम द रीनल पेल्विस टू द ब्लैडर, ठीक है, आप लोग डायग्राम में देख चुके हैं कि रीनल पेल्विस से ये ब्लैडर की तरफ आया होता है, जिसका काम क्या है कि वो सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन है। इट हैव ऑब्लीक एंट्री इनटू द ब्लैडर दैट प्रिवेंट बैक फ्लो ऑफ द यूरिन, काम इसका क्या है कि रीनल पेल्विस से ब्लैडर तक लेके आते हैं और फिर उसको प्रिवेंट करते हैं कि ये जो यूरिन है वो वापस ना चला जाए। इट इज कंपोज्ड ऑफ म्यूकोजा, मींस कि जो ट्रांजिशनल एपिथेलियम है वो लेयर होगा, सेकेंड इज मस्कुलर लेयर, टू लेयर्स उसमें होती है, इनर लॉन्गिट्यूडनल लेयर और आउटर सर्कुलर लेयर, दो मसल इसमें होंगी, और एडवेंटेशिया जो कि टिपिकल कनेक्टिव टिश्यू, तो ये तीन पार्ट उसमें होंगी, दो टिश्यूज हैं कनेक्टिव टिश्यू एंड एपिथेलियल, और टू लेयर्स होती हैं जिसमें एक लॉन्गिट्यूडनल मसल होगा और एक सर्कुलर मसल। ये इंटरनल ल्यूमेन है, मीन्स के जो इंटरनल पार्ट है इसको देख के आप लोग एडवेंटेशन, बाहर का जो पार्ट है ये सर्कुलर एरिया, लॉन्गिट्यूडनल मसल, ठीक है, ट्रांजिशनल एपिथेलियम यही शो कर रहा है, ठीक है, आउटर सर्फेस इतना भी हो गया, सारा म्यूकोजा होगा, और ये मस्कुलरिस पार्ट है, मस्कुलरिस का ये लॉन्गिट्यूडनल शो कर रहा है, उसके साथ यहाँ पे दूसरा सर्कुलर, ठीक।
It carries urine from the kidney to the urinary bladder via peristalsis. Peristalsis का मतलब क्या है कि rhythmical contraction of the smooth muscle. ये smooth muscle है उसकी rhythmical contraction means contract relax, contract relax. उस तरह का जो rhythmical contraction होगा rhythm form में up down इस तरह जो form में होगा तो उसको हम कहेंगे rhythmical contraction. तो ये peristalsis की वजह से क्या होगा कि kidney से urinary bladder तक ये urine लेके आता है. The pressure from full bladder compresses ureter and prevent the backflow. प्रेशर यहाँ पे ब्लैडर से क्या होगा कि प्रेशर करता है कंप्रेस करेगा यूरेटर्स को, इसकी वजह से जो बैक फ्लो ऑफ यूरिन है वो प्रिवेंट हो जाती है. स्मॉल डायमीटर इजीली ऑब्स्ट्रक्टेड और इंजर्ड बाय किडनी स्टोन. अगर यहाँ पे कहीं स्टोन खुदा नखास्ता आता है तो दैट इज वेरी लेस इन डायमीटर, तो इसकी इंजरी बहुत ज्यादा होती है, मींस इट कैन बी ब्लॉक्ड. Next is the urinary bladder. A urinary bladder is a collapsible muscular sac which store and expel urine. Collapsible muscular sac. Collapsible का मतलब क्या है? जैसे diameter जो है, जो space है, वो कम ज़्यादा हो जाती है, collapse हो जाते हैं, contract and relax हो जाते हैं, because कि ये muscular sac है, ठीक है? Muscular एक और term है. काम क्या है इसका? यूरिन को स्टोर करना और फिर उसके बाद उसको एक्सपेल करना फ्रॉम द बॉडी. फुल ब्लैडर अगर है तो ये स्फेरिकल एक्सपेंड इनटू एब्डोमिनल कैविटी. स्फेरिकल शेप बनती है और वो एब्डोमिनल कैविटी के अंदर एक्सपेंड हो जाती है. और अगर एम्प्टी ब्लैडर है तो ये एंटायरली विद इन द पेल्विस, वो पेल्विस के नीचे आ जाते हैं, वो ऊपर नहीं जाता. वॉल ऑफ द यूरिनरी ब्लैडर क्या होंगे? म्यूकोजा जो कि ट्रांसलेशनल एपिथेलियम है. मस्कुलर लेयर में यहाँ पे क्या होगा? डिट्रोसल मसल. इट मीन्स कि जो स्पेशल मसल ट्राइगोनल मसल होती है इन द फॉर्म ऑफ ट्राइगोन शेप, तो उसको हम कहेंगे डिट्रोसल मसल. एंड द एडवेंटिशिया दैट इज द आउटर लेयर. ठीक है, इसमें अगर आप लोग देखें ट्रांजिशनल एपिथेलियम शो किया गया है, स्मूथ मसल्स है एंड एडवेंटिशिया है जो कि आउटर साइड. यूरेट्रा urethra conveys urine from the body. क्या होगा यूरिन का कि जो यूरिन बॉडी में बनती है उसको कैसे कन्वे करे आउटर साइड, कैसे बाहर लेके जाए, ये उसका काम है. इट कंटेन टू स्फिंक्टर्स. ठीक है, स्फिंक्टर्स जैसे पहले मैंने बताया कि हमारे पास क्या है, दो मस्कुलर ओपनिंग है, दो मस्कुलर ओपनिंग होती है, इंटरनल और एक्सटर्नल. सो इंटरनल यूरेथ्रल स्फिंक्टर का काम क्या है कि यूरिन रिटेन यूरिन इन अ ब्लैडर. मतलब ये है कि इंटरनल स्फिंक्टर काम जब करता है तो उसकी वजह से क्या होगा कि यूरिनरी ब्लैडर में यूरिन स्टोर होगा और ये स्मूथ मसल से बना होता है. इनवॉलंटरी इन नेचर. इनवॉलंटरी का नेचर क्या है कि बहुत ज़्यादा यूरिन जब होगा तो ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा एंड इट कैन लीड टू एक्सपेल, जैसे बच्चों में होता है. एक्सटर्नल यूरेथ्रल स्फिंक्टर. एक्सटर्नल यूरेथ्रल स्फिंक्टर का मतलब क्या होगा? जो बाहर साइड पे है दैट प्रोड्यूसेस voluntary control over voiding of urine, जो कि आप वो कंट्रोल करते हैं कि आप किस टाइम यूरिन को एक्सपेल करना चाहते हैं, वॉइड करना चाहते हैं, तो ये आपकी मर्जी होती है. दैट्स व्हाई इसको voluntary कहा जाता है. ठीक है, ये जो इंटरनल स्फिंक्टर मसल्स हैं ये समटाइम काम करना छोड़ देते हैं. कैसे काम करना छोड़ेंगे? मोस्टली ओल्ड एज में होती है. ओल्ड एज में बहुत मेल एंड फीमेल दोनों में ही आती है. ठीक है, कि वो अपना यूरिन को कंट्रोल नहीं कर सकते. ठीक है, तो वो बेसिकली क्या है कि ये इंटरनल मसल्स को जो डैमेज होता है हो जाता है स्मूथ मसल्स में, उसकी वजह से ये जो इनवॉलंटरी नेचर है तो उसको वो कंट्रोल नहीं कर सकते. कंट्रोल तो वैसे भी नहीं कर सकते बिकॉज इनवॉलंटरी नेचर, लेकिन क्या है कि इसकी जो स्ट्रेंथ है वो वीक हो जाती है, वो फिर यूरिन को रिटेन नहीं कर सकते. ठीक है, यूरेथ्रा इन फीमेल्स. फीमेल में यूरेथ्रा क्या होगा? बेसिकली 3-4 सेंटीमीटर लॉन्ग इन अ फीमेल्स दैट इज बाउंडेड बाय कनेक्टिव टिश्यू टू द इंटीरियर वॉल ऑफ द वजाइना. ठीक है, जो इंटीरियर वॉल है उसके साथ अटैच होती है बाय मींस ऑफ कनेक्टिव टिश्यूज. यूरेथ्रल ओरिफिस एग्जिट बॉडी बिटवीन वजाइनल ओरिफिस एंड द क्लिटोरिस. जो वजाइनल ओरिफिस है एंड क्लिटोरिस है, इसके बीच में ओपनिंग है
उस ओपनिंग से क्या होगा, ये यूरेथ्रा यहाँ पे एक्सिट करता है फ्रॉम द बॉडी. लुक एट दिस डायग्राम. दिस इज बेसिकली अ यूरिनरी ब्लैडर. ये यूरेथ्रल ओपनिंग्स हैं, ठीक है, यहाँ से यूरेथ्रा में जाती है. ये जो मसल्स है बेसिकली क्या है, ट्राइगोन जो लिखा है, ये आपके पास डिट्रोसल मसल है. डिट्रोसल मसल ये बेसिकली ट्राइगोन मसल है, ये है. ये देखो यहाँ पे डिट्रोसल मसल शो किया गया, लेकिन इसके अंदर पे ये ट्राइगोन मसल है. क्लियर है? यूरेथ्रा यहाँ से आ जाता है, यूरेटर बाहर से क्या है, पेराइटल पेरिटोनियम मींस के इसके बाद तो एब्डोमिनल कैविटी है, तो ये ऐसे इंटरनल आ जाता है या यूरिन इसमें स्टोर हो जाता है और इसके बाद पे एक्सपेल होगा. एक्सपेल कैसे होगा, यहाँ पे एक इंटरनल स्फिंक्टर है. अभी देखो यहाँ पे इंटरनल स्फिंक्टर ये बेसिकली क्या करता है कि ये जब क्लोज होंगे तो ये यूरिन यहाँ पे स्टोर करेंगे, और एक्सटर्नल यूरिन यहाँ पे ये क्या होगा, एक्सटर्नल साइड पे. ये एक्सटर्नल साइड पे कब जब होगा कि ये आपकी मर्जी होती है कि आप किस टाइम यूरिन को अवॉइड करना चाहते हैं, ठीक है. तो ये बिल्कुल है, और एक्सटर्नल यूरेथ्रा पे ये एक्सटर्नल यूरेथ्रा मींस यहाँ पे फिर वो बॉडी से डिस्चार्ज हो जाता है. यूरेथ्रा इन मेल्स इट इज 18 सेंटीमीटर लॉन्ग इन मेल्स. थ्री पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है. प्रोस्टेटिक यूरेथ्रा मींस कि जो प्रोस्टेट के साथ जो पार्ट होगा, दैट इज 2.5 सेंटीमीटर लॉन्ग. यूरिनरी ब्लैडर एंड प्रोस्टेट इसके बीच में ये स्ट्रिप आ जाता है. सेकेंड इज मेम्ब्रेनस यूरेथ्रा जो कि 0.5 सेंटीमीटर है. passes to the floor of the pelvic cavity ke floor se paya jata hai, and then the penile urethra jo ki 15 cm long passes through the penis. Look at this diagram again. Urinary bladder hai, ye rogi hai. Rogi ka matlab kya hoga, yahan pe ye just muscles hai rogis, theek hai. Urethral opening, again this is urethral opening. Trigon muscle show kiya, retrosal or trigon upar se parietal पेरिटोनियम यूरेटर इसमें आया हुआ था. अब यहाँ से देखें यूरिनो जेनिटल डायफ्राम, यहाँ पे क्या होगा, बेसिकली यूरिनो जेनिटल डायफ्राम बनता है. मीन जेनिटल प्रोडक्टिव सिस्टम और यूरिनरी सिस्टम का बीच में जो डायफ्राम होगा वो ये है, उसको हम कहेंगे यूरिनो जेनिटल डायफ्राम. बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, यहाँ पे एक ग्लैंड होती है बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड. ये पिनाइल, ठीक है, स्पॉन्जी जो यूरेथ्रा है, that is a penis or external orifice, ठीक है. अब इसमें जो है ये देखें इंटरनल मसल्स यहाँ पे हैं, फिर इसके बाद प्रोस्टेट ग्लैंड, ये देखो प्रोस्टेट ग्लैंड है, फिर प्रोस्टेट ग्लैंड के साथ ये जो एरिया होगा उसको हम कहेंगे प्रोस्टेटिक यूरेथ्रा, फिर एक्सटर्नल यूरेथ्रल स्फिंक्टर आ जाएगी, और फिर मेम्ब्रेनस यूरेथ्रा, और फिर पेनाइल यूरेथ्रा ये इसमें आ जाएगा, ठीक है. एक चीज और इसमें ऐड करेंगे कि ये आप लोग देख रहे हैं, ठीक है, ये देखो यूरिन फ्लो आएगा इन मेल्स, लेकिन अटैच होता है यहाँ पे प्रोस्टेट ग्लैंड. ये प्रोस्टेट ग्लैंड समटाइम्स की जो साइज है वो बढ़ जाती है, तो साइज जब बढ़ जाती है तो वो उसको डिप्रेस करेंगे. नॉर्मल रूटीन में प्रोस्टेट ग्लैंड ऊपर होता है और ये जो जितना ट्यूब है ये अंदर होता है, तो ये नीचे होता है, सॉरी. तो ये क्या होगा कि ये जब बड़ा होता है साइज में प्रोस्टेट, तो वो प्रोस्टेट क्या करते हैं, डिप्रेस करते हैं, एंड जब ये डिप्रेस करता है तो यहाँ से फुल यूरिन फिर नहीं जाती. अगर 10 ml यूरिन बॉडी में है, यूरिनरी ब्लैडर में है, तो 6 ml 5 ml चली जाती है, और कुछ टाइम के बाद फिर दोबारा फील हो जाता है कि यू हैव टू गो टू वाइट योर यूरिन, ठीक है. तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड जब बढ़ जाता है, दैट इज जस्ट इन मेल्स, तो उसमें ये प्रॉब्लम आ जाता है, जिसको हम कहेंगे BPH, बेनाइन प्रोस्टेट हाइपरप्लासिया. वर्क फ्लो ऑफ द यूरिनरी सिस्टम, यूरिन सिस्टम कैसे काम करता है. किडनीज का काम बेसिकली क्या है, यूरिन प्रोडक्शन. फिर यूरेटर है वो ट्रांसपोर्ट करेंगे यूरिन टू द यूरिनरी ब्लैडर, यूरिनरी ब्लैडर उसको टेम्पररी स्टोर करेंगे, और जो यूरेथ्रा है उसको बॉडी से निकाल देंगे. लुक एट दिस डायग्राम. किडनी, ठीक है, दैट इज द प्रोड्यूस यूरिन, यहां से बन जाता है. यूरेटर है जिसका काम क्या है कि वो यूरिन को फॉरवर्ड साइड पे लेके आते हैं यहाँ पे. फिर यूरिनरी ब्लैडर जो होगा वो टेम्पररी यूरिन को स्टोर करेगा, और फिर उसके बाद जो एक्सटर्नल ओपनिंग है जहाँ से क्या होगा, यूरेथ्रा के थ्रू ये बाहर चले जाते हैं. यूरिनरी सिस्टम के फंक्शंस क्या है, इट होमोस्टैटिक रेगुलेशन ऑफ द ब्लड प्लाज्मा. होमोस्टैटिक का मतलब क्या है,
कि ह्यूमन बॉडी जो इंटरनल एनवायरनमेंट है उसमें कोई चेंजेस अगर आती है तो उसको कैसे रेगुलेट करेंगे। मेन ब्लड प्रेशर ज्यादा होगा, खुद बॉडी एक्टिवेट हो जाके उसको ठीक करती है, प्लाज्मा इंक्रीज हो जाता है, बॉडी एक्टिवेट होकर उसको ठीक करते हैं। तो ये जो नेचुरल सिस्टम है कि जो बॉडी के एनवायरनमेंट में जो चेंजेस आएंगे उसको ठीक करने के लिए यूज होता है, उसको हम कहेंगे होमोस्टेसिस। ठीक है, तो ये दिस इज वन ऑफ द पार्ट। इस होमोस्टेसिस में हमारे पास ब्लड भी आएगा, इसमें जैसे वाटर या ब्लड, ठीक है, लिक्विड पोर्शन, उसमें हार्मोन्स भी आएंगे और उसमें स्वेट ग्लैंड दैट इज द टेम्परेचर, तीनों चीजें इसमें आ सकती है। रेगुलेटिंग द ब्लड वॉल्यूम एंड प्रेशर, ठीक है, रेगुलेटिंग द प्लाज्मा आयन कंसेंट्रेशन, ठीक है, जो आयन एसिड बेस है वो उसकी कंसेंट्रेशन में भी इसकी हेल्प करेंगे। स्टेबलाइजिंग द ब्लड पीएच, ठीक है, ब्लड पीएच भी इसका रोल है। कंजर्विंग न्यूट्रिएंट्स, कंजर्विंग न्यूट्रिएंट का मतलब क्या है कि सारी जितनी हम चीजें मतलब ले लेते हैं, यूरिन जो बन जाता है उसके थ्रू सारी निकलती है, लेकिन नेफ्रॉन जाके किडनी उसको दोबारा प्रोटेक्ट करेंगे। मीन्स अगर कोई यूजफुल मटेरियल है वो दोबारा ब्लड में उसको एब्जॉर्ब करते हैं, सो दैट ब्लड में वो रहे और ब्लड यूज करें। इट फिल्टर मैनी लीटर्स ऑफ द फ्लूइड फ्रॉम द ब्लड, ठीक है, तो फिल्ट्रेशन भी इसका एक रोल है। एंड एक्सक्रीशन एंड एलिमिनेशन भी इसका एक रोल है। रिमूवल ऑफ द ऑर्गेनिक वेस्ट प्रोडक्ट फ्रॉम द बॉडी फ्लूइड, जैसे यूरिन, यूरिया है, क्रिएटिनिन है, यूरिक एसिड है, ये बेसिकली क्या है, वेस्ट प्रोडक्ट है जो कि एक्सक्रीट होते हैं फ्रॉम द बॉडी फ्लूइड। एलिमिनेशन क्या है, डिस्चार्ज ऑफ द वेस्ट प्रोडक्ट इनटू एनवायरनमेंट, ठीक है, तो ये इसमें ये भी इसका रोल है। इन दोनों की डेफिनेशन गिवन है, ये डिफरेंसेस भी आ सकती है। दिस इज द असाइनमेंट, व्हाट इज मैच्योरेशन, गिव इट्स प्रोसेस। मैच्योरेशन क्या है और इसका प्रोसेस क्या है, ये आप लोगों ने बताना है। व्हाट आर द स्टेप्स इन्वॉल्वड इन द प्रोसेस ऑफ यूरिन फॉर्मेशन, यूरिन कैसे बनती है, उसमें कौन कौन से प्रोसेस इन्वॉल्वड है वो आप लोगों ने बताने हैं। Define excretion, give example of the excretory product. Excretion क्या है और excretory product की examples आप लोगों ने mention करने, चार आप लोगों ने mention करने। Define elimination and differentiate between excretion and elimination. Elimination क्या है first और फिर excretion और elimination में क्या फर्क है। And write a note on prostate gland. मैंने आप लोगों को बताया कि prostate gland का बहुत role है, तो prostate gland क्या है वो भी आप लोगों ने असाइनमेंट में करनी है। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। कोई भी क्वेश्चन हो आप लोग कमेंट कर सकते हैं, वी विल रिस्पॉन्ड इंशाल्लाह अकॉर्डिंगली। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।